हेलो गाइज, ये है XUV7XO। इसमें है एक फीचर है रिमोट इंजन स्टार्ट होता है। इसमें आपको व्हीकल का लॉक बटन जो पहले प्रेस करना है, उसके बाद एसी का जो बटन है उसको प्रेस करके होल्ड करना है। बाद में इंजन स्टार्ट हो जाएगा और जैसा 9S और BE6 में होता है वैसे मिरर अनफोल्ड होकर इंजन स्टार्ट हो जाएगा और बाद में लॉक या अनलॉक दबाए तो इंजन ऑफ भी हो जाता है। ये फीचर सिर्फ आपको XUV7XO टॉप वेरिएंट ऑटोमेटिक व्हीकल में ही मिलेगा। इसमें आप ये फीचर AC एक्सप्रेस कूल करने के लिए दिया है। देखते हैं आज कैसे होते स्टार्ट। ये देखो ऐसे स्टार्ट होता है। थैंक यू।